सभी वैज्ञानिक भी हैरान हैं। आखिर हमारी पृथ्वी से ये कैसी आवाज आ रही है और हमारी पृथ्वी हमसे आखिर क्या कहना चाहती है। उससे पहले आइए सभी ग्रहों की आवाज भी सुन लेते हैं। सबसे पहले सूरज देखते हैं कैसे आवाज करता है। उसके बाद है मरकरी, जिसकी आवाज बहुत डरावनी है। नंबर 3 पर है विनस, जिसे सुनकर तो आपके कान फटे के फटे रह जाएंगे। नंबर 4 जुपिटर, ये हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। आइए सुनते हैं ये कैसी आवाज प्रोड्यूस करता है। दोस्तों, आखिर में पृथ्वी की आवाज सुनने से पहले एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो आइए सुनते हैं हमारी पृथ्वी हमसे क्या कहना चाहती है। दोस्तों, मुझे कमेंट में जरूर लिखना।